वेलकम टू ऑल ऑफ यू। प्रीवियस ईयर सीरीज में आप लोगों का स्वागत है। चाहे आप एसएससी सीजीएल की प्रिपरेशन कर रहे हो, सीपीओ की, रेलवे की या सीएचएसएल के लिए, ट्रिग्नोमेट्रिक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये है ट्रिग्नोमेट्री का पार्ट 11। इससे पहले मैंने पार्ट 1 to 10 प्रोवाइड कर चुका हूं और टोटल 100 क्वेश्चन ट्रिगो पे करा चुका हूं। इस वीडियो में हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 101 से 1010। इसमें हम कर क्या रहे हैं, 1999 से लेकर के अब तक जितने भी आए हुए क्वेश्चन है सारे को हम कर रहे हैं। इसके लिए हम बुक्स जो फॉलो करें 7300 प्लस, जो राकेश यादव सर द्वारा लिखी गई है। प्रीवियस ईयर सीरीज में हम दो टॉपिक्स पूरी तरह से फाइनल कर चुके हैं। नंबर सिस्टम के 413 क्वेश्चन कंप्लीट करा चुका हूं पार्ट 1 से पार्ट 35 वीडियो में। परसेंटेज की 341 क्वेश्चन कंप्लीट करा चुका हूं पार्ट 1 से लेकर के पार्ट 25 वीडियो में। तो जो लोग नहीं देखे हैं, मेरे चैनल पे प्लेलिस्ट इसकी बनाई जा चुकी है। आप कंप्लीट प्लेलिस्ट 1 बाय 1 देख सकते हैं। जो करंटली दो टॉपिक ऑन गोइंग चल रहा है वो रेशियो एंड प्रपोर्शन और ट्रिग्नोमेट्रिक है। रेशियो एंड प्रपोर्शन में टोटल 268 क्वेश्चन कराना है और ट्रिगो में 270 क्वेश्चन। तो जो लोग टेलीग्राम चैनल पे, जिनको लिंक प्रोवाइड नहीं हो पा, लिंक टाइमली नहीं मिल पाता है, वो मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। आपको जहां पे वीडियो पे कमेंट्स करते हैं, वहां पे कमेंट्स पे आपको लिंक मैं प्रोवाइड कर दूंगा, उसके थ्रू आप ज्वाइन हो सकते हैं। या आप डायरेक्टली अपने टेलीग्राम ऐप्स को ओपन कीजिए, वहां पे 7300 प्लस मैथ सर्च कीजिए, वहां से भी आप डायरेक्टली ज्वाइन हो सकते हैं। इस वीडियो का टारगेट है वही 500 लाइक्स का, क्योंकि वी आर कनेक्टेड टू ईच अदर। मैं आपकी हेल्प कर रहा हूं, आप भी मेरे चैनल को सपोर्ट करें ताकि हम दोनों मिलकर के एक अच्छे से जेन्युइन कंटेंट प्रोवाइड कर सकें। चलिए देर नहीं करते हुए हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 101, जो आपको एसएससी सीएचएसएल 2013 में पूछा गया है। कहा जा रहा है कोसेक स्क्वायर 18 माइनस 1 बाई कोट स्क्वायर 72 की वैल्यू क्या होगी। देखिए ध्यान से, इस कोसेक स्क्वायर को ऐसे ही रहने देते हैं। कोसेक स्क्वायर 18 डिग्री माइनस, आपको पता है कि टेन थीटा होता है 1 बाई कोट थीटा। तो बताओ 1 बाई कोट थीटा ये क्या हो जाएगा, टेन थीटा, यानी टेन स्क्वायर, इसकी 1 बाई कोट थीटा टेन स्क्वायर हो जाएगा। सॉरी टेन थीटा, तो टेन स्क्वायर क्या 72 डिग्री। अब आगे बढ़ते हैं। अब देखिए आपको मैंने बताया था, देखिए ध्यान से, मैंने क्या बताया था कि टेन थीटा, टेन ए इज इक्वल टू कॉट बी होता है। कब? जब a प्लस बी क्या हो, 90 डिग्री हो। तो मैं क्या इसको लिख सकता हूं, देखिए इसको ऐसे ही रहने देता हूं, कोसेक स्क्वायर 18 डिग्री माइनस टेन स्क्वायर 72 है, तो इसको मैं लिख सकता हूं कोट स्क्वायर 18 डिग्री। क्यों? क्योंकि 72 प्लस 18 क्या होता है, 90 डिग्री। और जैसे ही हुआ तो टेन किस में चेंज होता है, कोट में, आपको पता है। तो ये मैंने आपको कर दिया, लिख दिया, किस तरह से, इस तरह से। अब आपको पता है फॉर्मूला मैंने बताया था कि कोसेक स्क्वायर थीटा माइनस कोट स्क्वायर थीटा क्या होता है, 1। एक और फॉर्मूला बताया था मैंने कि सेक स्क्वायर थीटा माइनस टेन स्क्वायर थीटा क्या होता है, 1। तो अगर इस फॉर्मूले से देखा जाए तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, कोसेक स्क्वायर थीटा माइनस कोट स्क्वायर थीटा, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, 1। तो 1 इज द राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। ऑप्शन नंबर डी इज द करेक्ट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 102। देखिए 102 क्वेश्चन क्या दिया गया, अल्फा प्लस बीटा 90 डिग्री है। अल्फा प्लस बीटा 90 डिग्री है, देन द वैल्यू इसकी बतानी है। अब देखिए एक चीज हिंदी वाले स्टूडेंट्स यहाँ पे पढ़ लीजिएगा। एक चीज मैं आपको बता दूं, मैंने ऑलरेडी फॉर्मूले बहुत सारे चीजें बताया था किस तरह से, कि साइन स्क्वायर थीटा प्लस कोस स्क्वायर थीटा क्या होता है, 1। अगर मैं इसको इधर लेके जाऊं तो क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा क्या होगा, 1 माइनस कोस स्क्वायर थीटा। और इसको इधर लेके जाऊं तो कोस स्क्वायर थीटा क्या होगा, 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा। ये तीनों फार्मूले आपको याद होने चाहिए। अब देखिए 1 माइनस साइन स्क्वायर अल्फा, तो मैं लिख सकता हूं कोस स्क्वायर अल्फा। क्यों? 1 माइनस साइन स्क्वायर अल्फा को इस तरह से कोस स्क्वायर अल्फा, 1 माइनस कोस स्क्वायर अल्फा, 1 माइनस कोस स्क्वायर अल्फा को क्या लिख सकता हूँ, साइन स्क्वायर थीटा, यानी यहाँ पे अल्फा है तो क्या हो गया, साइन स्क्वायर अल्फा। अब देखिए यहाँ पे क्या दिया गया, ध्यान से, अगर आपने देखा होगा मेरा सेशन, अगर 1 बाई 1 आप फॉलो करें तो 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा होता है सेक स्क्वायर थीटा, और 1 प्लस कोट स्क्वायर थीटा होता है कोसेक स्क्वायर थीटा। तो देखो 1 प्लस कोट स्क्वायर बीटा क्या हो जाएगा, इस वाले से कोसेक स्क्वायर थीटा, यानी कोसेक स्क्वायर बीटा इंटू 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा, 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा किसके बराबर, सेक स्क्वायर थीटा। तो ये क्या हो जाएगा, सेक स्क्वायर बीटा। ठीक है, यहां तक हो गया। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, देखिए ध्यान से, मैं इसको ऐसे ही रहने देता हूं, कोस स्क्वायर अल्फा इंटू साइन स्क्वायर अल्फा इंटू,
अब देखिए कोसेक यहाँ पे रहने देता हूँ, देखो कोसेक स्क्वायर बीटा, अब यहाँ पे एक कंडीशन दिया गया कि अल्फा प्लस बीटा 90 डिग्री हो, तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ बीटा इज इक्वल टू, इसको मैं इधर लेके जाऊँ तो क्या हो जाएगा 90 माइनस अल्फा, तो बीटा इज इक्वल टू क्या हो गया 90 माइनस अल्फा, और इधर मैं रहने देता हूँ तो सेक स्क्वायर इसको भी लिख सकता हूँ 90 माइनस अल्फा, क्योंकि बीटा के जगह पे हम किसका रिप्लेस कर दिए ये। अब यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, इस कोस स्क्वायर अल्फा को ऐसे ही रहने दो, कोस स्क्वायर अल्फा इंटू साइन स्क्वायर अल्फा। अब देखिए कोसेक स्क्वायर 90 माइनस अल्फा, कोसेक स्क्वायर 90 माइनस अल्फा, तो ये क्या हो जाएगा कोसेक किसका अपोजिट, चलो कोसेक किस में चेंज होता है सेक स्क्वायर, तो सेक स्क्वायर क्या बन जाएगा अल्फा, और 1 मिनट मेरा इरेजर सही से काम नहीं कर रहा है, 1 मिनट में इसको थोड़ा सा बूस्टअप कर दूं। चलिए अब देखिए मैं कलर चेंज कर रहा हूं, ध्यान से देखिएगा मैं क्या बोलना चाहता हूं। यहां पे मैं आपको समझाना चाहता हूं कि जो कोसेक स्क्वायर, यहां पे ध्यान से देखिएगा जो मैं बोलना चाहता हूं, जो कोसेक स्क्वायर ये है, अगर मैं बोलूं, देखिए मैंने आपको फॉर्मूला, चलिए आपको बता ही देता हूं, साइन 90 माइनस थीटा क्या होता है कोस थीटा, कोस 90 माइनस थीटा क्या होता है साइन थीटा। उसी तरह से अगर मैं बोलूं सेक 90 माइनस थीटा क्या होता है, सेक 90 माइनस थीटा क्या होता है कोसेक थीटा, और कोसेक 90 माइनस थीटा क्या होता है सेक थीटा, तो कोसेक 90 माइनस थीटा क्या होगा सेक थीटा, तो सेक स्क्वायर कितना अल्फा, सेक किस में हो जाएगा कोसेक में, तो कोसेक स्क्वायर अल्फा। और आपको पता होना चाहिए, चलो मैं यहाँ पे बता ही देता हूं कि साइन थीटा क्या होता है 1/कोसेक थीटा, यानी साइन थीटा 1/कोसेक थीटा, तो इन दोनों का मल्टीप्लाई करूं तो क्या हो जाएगा साइन थीटा इंटू कोसेक थीटा क्या हो जाएगा 1, यानी साइन थीटा और कोसेक थीटा एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, तो ये दोनों क्या हो जाएगा कैंसिल। उसी तरह से कोस थीटा अपोजिट होता है किसके 1/सेक थीटा, तो इन दोनों का मल्टीप्लाई करूं तो कोस थीटा इंटू सेक थीटा क्या होगा 1, तो देखो कोस स्क्वायर थीटा सेक स्क्वायर थीटा, इन दोनों की मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या बनेगा 1, यानी 1 इंटू 1 दैट मीन्स 1 इज द राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। तो ये भी क्वेश्चन आपको करने का तरीका, अगर आपको कॉन्सेप्चुअली स्ट्रांग हो तो चाहे कोई भी क्वेश्चन हो आप आसानी से बना सकते हो, ये एसएससी सीएचएसएल 2013 में। अब देखिए सारा फॉर्मूला मैंने आपको यहाँ पे इंक्लूड किया, सारा कुछ नहीं तो मैं तो डायरेक्टली कर लेता, ये सब चीजें बताने की जरूरत नहीं थी, आप सिर्फ 3 स्टेप्स में कर सकते थे इस क्वेश्चन को, फर्स्ट सेकेंड एंड थर्ड, ये सब चीजें फार्मूला तो मैंने आपको समझाने के लिए बताया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 103। चलिए इस क्वेश्चन को एक और मेथड से, अगर इसमें आपको देखो एक और चीजें फास्ट कर सकते हो, ध्यान से देखिए हमारे पास देखो 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा, आपको पता है क्या हो गया कोस स्क्वायर अल्फा, 1 माइनस कोस स्क्वायर अल्फा क्या होता है साइन स्क्वायर थीटा, तो यानी साइन स्क्वायर अल्फा, 1 प्लस कोट ये क्या होता है सेक स्क्वायर, सॉरी कोसेक स्क्वायर, कोसेक स्क्वायर बीटा हो जाएगा, और 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा फार्मूला से क्या हो जाएगा सेक स्क्वायर बीटा, यहां तक तो आपको पता है ये हो जाएगा। अब देखिए ध्यान से, आपको समझने वाली क्या बात थी, यहाँ पे दिया गया अल्फा प्लस बीटा इज इक्वल टू 90 डिग्री, ये हीट एंड ट्रायल मेथड है, तो क्या क्यों ना हम अल्फा को 45 और बीटा को भी 45 रख लें, लेकिन ये एक्चुअल नहीं आंसर है, आपको बुक्स में भी मिल जाएगा, मैंने जो एक्चुअल आंसर बताया था वो मैंने आपको एक्चुअल मेथड वो मैंने आपको बता चुका हूँ। तो देखो तो cos 45 डिग्री क्या होता है, cos 45 1/√2 1/√2 का होल स्क्वायर कर दूं, sin 45 1/√2 का होल स्क्वायर, cosec 45 √2 का होल स्क्वायर, और sec 45 √2 का होल स्क्वायर, अल्फा भी 45 और बीटा भी 45, ये क्या हो गया 1/2 इंटू 1/2, इधर क्या हो गया 2 इंटू 2, 2 से 2 कैंसिल, 2 से 2, इस तरह से भी आंसर क्या आ जाएगा 1, बट दैट इज द हिट एंड ट्रायल मेथड, दैट इज नॉट द एक्चुअल वे मैंने आपको बताया था वही है, तो इस तरह से भी आप ऑप्शन पे पहुंच सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 103 देखिए क्या दिया गया है कि tan 9 डिग्री की वैल्यू क्या दिया गया है p/q, आपसे पूछा गया है कि सेक स्क्वायर 81 डिग्री डिवाइडेड बाई 1 प्लस कोट स्क्वायर 81 डिग्री। अब देखिए मैंने अभी बताया था कि 1 प्लस कोट स्क्वायर थीटा क्या होता है
1 प्लस कॉट स्क्वायर थीटा कोसेक स्क्वायर थीटा होता है। तो देखो 1, इसको मैं ऐसे ही रहने देता हूँ, सेक स्क्वायर 81 डिग्री डिवाइडेड बाई ये क्या बन जाएगा, कोसेक स्क्वायर थीटा, यानी कि कोसेक स्क्वायर 81 डिग्री। यहां तक तो हो गया। अब यहाँ पे आपको समझने वाली बात है, ध्यान से देखिएगा। मैंने आपको बताया था कि साइन थीटा इज इक्वल टू क्या होता है, 1 बाई कोसेक थीटा। तो देखो ये 1 बाई कोसेक थीटा नीचे, तो ये ऊपर जाएगा तो साइन थीटा बन जाएगा, यानी सेक स्क्वायर थीटा, सेक स्क्वायर 81 डिग्री, देखो सेक स्क्वायर 81 डिग्री, चलो मैं दोनों को चेंज कर देता हूं, देखिए ध्यान से, दोनों को एक साथ ही चेंज कर देता हूं ताकि आपको प्रॉब्लम ना आए। और उसी तरह से मैंने बताया था कि कोस थीटा होता है, चलो सेक थीटा किसके अपोजिट होता है, सेक थीटा होता है 1 बाई कोस थीटा के अपोजिट। तो सेक थीटा को मैं लिख सकता हूं 1 अपॉन क्या, कोसेक, कोस स्क्वायर 81 डिग्री, और 1 बाई कोसेक को क्या लिख सकता हूँ, साइन स्क्वायर, यानी ऊपर जाके क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर 81 डिग्री। बस दोनों का अपोजिट ये फार्मूले से हमने यूज कर दिया। तो अब बताइए साइन स्क्वायर थीटा अपॉन कोस स्क्वायर थीटा क्या होता है, टेन स्क्वायर थीटा, तो टेन स्क्वायर 81 डिग्री आ गया। अब टेन स्क्वायर 81 डिग्री आ गया। अब यहाँ पे लेकिन हम कैसे अप्लाई करें, यहाँ पे तक tan 90 है। अब मैंने आपको यही चीज बताया था कि tan A इज इक्वल टू कोट बी होता है। ये कब होता है, जब A प्लस बी क्या हो, 90 डिग्री हो। तो इसको मैं चेंज कर सकता हूँ, इसको लिख सकता हूँ कोट स्क्वायर 9 डिग्री, कोट स्क्वायर 9 डिग्री लिख सकता हूँ। क्यों, क्योंकि 81 और 9 का जोड़ूंगा तो क्या होता है, सम 90 होता है। तो tan में किसको लिख सकते हैं, कोट को। तो अब ये हो गया। अब बताओ tan थीटा p बाई क्यू है, तो कोट थीटा इसके अपोजिट q बाई p, क्योंकि tan थीटा कोट थीटा के अपोजिट होता है, कोट 9 डिग्री p q बाई p हो गया। तो कोट 9 डिग्री q बाई p का होल स्क्वायर, दैट मीन्स क्यू स्क्वायर बाई पी स्क्वायर। ये भी क्वेश्चन आपके एसएससी सीजीएल 2014 में पूछा हुआ था। तो क्यू स्क्वायर बाई पी स्क्वायर, ऑप्शन नंबर डी इज द राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 104। देखिए क्वेश्चन नंबर 104 क्या दिया गया है, आपसे जो क्वेश्चन दिया गया मैं उसको लिख देता हूँ। ये क्वेश्चन एसएससी सीजीएल 2015 में पूछा गया। cos 24 प्लस दूसरा क्या दिया, cos 45 डिग्री। हम लिखते जा रहे हैं। अब देखो cos 125 है ना, cos 125 को मैं लिख सकता हूँ 180 माइनस, ध्यान से देखिएगा मैं क्या बोलना चाहता हूँ, cos 180 माइनस 55 डिग्री लिखूं, क्योंकि 180 में से अगर 55 घटाऊंगा तो क्या हो गया, 5 ये 7 2 125 डिग्री आ जाएगा cos 125 डिग्री, प्लस इस cos 204 को मैं लिख सकता हूं, cos 204 को लिख सकता हूं 180 प्लस 24 डिग्री, और प्लस cos 300 है, cos 300 को लिख सकता हूं 360 माइनस 60 डिग्री। अब देखिए ध्यान से, ये इसको ऐसे ही रहने देता हूं, cos 24 डिग्री प्लस ये क्या हो गया, cos 55 डिग्री। अब आपको पता होना चाहिए cos 180 माइनस थीटा ये किस में बिलोंग करेगा, कोऑर्डिनेट में। अब आपको मेरे 70 डेज कोर्स देखोगे तब समझ में आएगा। ये होता है 0 90 180 270, 180 माइनस थीटा सेकेंड क्वाड्रेंट, सेकेंड क्वाड्रेंट में cos निगेटिव होता है, यानी ये cos थीटा आ जाएगा। तो cos 180 माइनस थीटा निगेटिव आएगा, तो यानी cos 55 डिग्री। cos 180 प्लस थीटा, देखो अब यहाँ पे 180 है, 180 प्लस थीटा थर्ड क्वाड्रेंट में भी निगेटिव होता है, तो ये क्या लिख लेगा, माइनस cos 25 डिग्री। और cos 360 माइनस थीटा, 360 यहाँ पे होता है, 360 माइनस थीटा फोर्थ क्वाड्रेंट में cos पॉजिटिव होता है, तो ये क्या होगा, पॉजिटिव लिख लेगा cos 60 डिग्री। अब ये तभी आ सकता है समझ में जब आप मेरे 70 डेज कोर्स को देखे होंगे, फॉलो किए होंगे। चलिए अब नेक्स्ट, cos 24 से cos 24 कैंसिल, cos 55 से cos 55 कैंसिल, बचा क्या हमारे पास, सिर्फ cos 60, और cos 60 की वैल्यू क्या होती है, 1/2। तो 1/2 इज द राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 105। देखिए 105 क्वेश्चन दिया गया है, आपके एग्जाम में पूछा गया, एसएससी असिस्टेंट ग्रेड 3 में 2013 में पूछा गया है। दिया गया है इस तरह से, 2 cos स्क्वायर थीटा माइनस साइन स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू 1। अब देखिए यहाँ पे कॉन्सेप्ट बता देता हूँ, फॉर्मूला भी आपको याद होना चाहिए। cos स्क्वायर थीटा माइनस साइन स्क्वायर थीटा होता है cos 2 थीटा का फॉर्मूला होता है। तो चलो यहाँ पे 2 इंटू ये क्या हो गया, cos 2 थीटा इज इक्वल टू 1।
तो cos 2 थीटा इज इक्वल टू क्या हो गया 1/2। और आपको पता है 1/2 किसकी वैल्यू होती है cos में, cos 60 डिग्री की। तो थीटा किसके बराबर हो जाएगा 60 डिग्री। तो थीटा की जगह पे क्या है 2 थीटा, 2 थीटा इज इक्वल टू क्या हो गया 60 डिग्री। तो थीटा इज इक्वल टू क्या हो गया 30 डिग्री। और हमसे थीटा ही तो पूछा गया था, तो थीटा की वैल्यू क्या होगी 30 डिग्री। ऑप्शन नंबर बी इज द राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर एसएससी सीजीएल टायर 1 में पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर 106। देखिए दिया क्या गया 7 साइन स्क्वायर थीटा प्लस 3 कोस स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू 4। हमसे पूछा गया थीटा जो है 0 से 90 के बीच में, 0 से बड़ा और इक्वल और 90 के बीच में, तो थीटा की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। देखो हम इसको ब्रेक कर सकते हैं क्या, 4 साइन स्क्वायर थीटा प्लस 3 साइन स्क्वायर थीटा, 4 और 3 7 हो जाएगा। और इसको ऐसे ही रहने देते हैं 3 कोस स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू 4। अब इस 4 साइन स्क्वायर थीटा को ऐसे ही रहने दो, आप समझ जाओगे क्यों मैंने ऐसे ब्रेक किया। देखो 3 साइन स्क्वायर थीटा 3 कोस स्क्वायर, 3 कॉमन है तो ये क्या हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा और प्लस कोस स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू 4। अब आपको पता है साइन स्क्वायर थीटा प्लस कोस स्क्वायर थीटा की वैल्यू क्या होती है 1। तो 3 इंटू 1 ये क्या हो गया 3, 3 इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा 4 माइनस 3, और इधर क्या रह गया 4 साइन स्क्वायर थीटा। तो 4 साइन स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू कितना हो गया 1। तो साइन स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू क्या हो गया 1/4। और साइन थीटा इज इक्वल टू क्या हो गया 1/2, क्योंकि अगर साइन थीटा क्या हो जाएगा 1/2, क्योंकि अगर इसमें रूट लूंगा साइन थीटा तो क्या हो जाएगा इस तरह से आ जाएगा। और साइन थीटा इज इक्वल टू 1/2 कब होता है साइन 60 डिग्री की वैल्यू होती है। तो थीटा की वैल्यू यहां से कितनी आ गई 60 डिग्री, सॉरी साइन 30 की वैल्यू होती है ना, तो 30 डिग्री। तो 30 डिग्री थीटा की वैल्यू क्या हो गई 30 डिग्री। अब 30 डिग्री तो आंसर तो रेडियन में दिया गया है थीटा की वैल्यू, तो पाई की वैल्यू आपको पता है ना क्या होती है 180। देखो 180 रखोगे तो क्या हो जाएगा 90 डिग्री, यहाँ पे 180 रखोगे तो क्या होगा काटूंगा तो 60 डिग्री। मैच कौन सा कर गया ऑप्शन नंबर बी इज द राइट आंसर। सॉरी यहाँ पे 60 डिग्री, लेकिन 30 डिग्री आना चाहिए ना, ऑप्शन बी नहीं होगा ना। 30 डिग्री थीटा की जगह पे 180 रखूं तो कितना हो गया 30 डिग्री, ये मैच कर रहा है। ऑप्शन नंबर सी इज द राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। बस क्वेश्चन करने का तरीका था, क्वेश्चन में कोई ज्यादा ये नहीं था, ये एसएससी सीजीएल टायर 1 2012 में पूछा हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 107। देखिए 107 क्या दिया गया है हिंदी में, यहां से दिया गया देखिए tan 2 थीटा प्लस 45 डिग्री इक्वल टू कॉट थीटा। मैं लिख ही देता हूं tan 2 थीटा प्लस 45 डिग्री इज इक्वल टू कॉट 3 थीटा, वेयर 2 थीटा प्लस 45 एंड 3 थीटा आर एक्यूट एंगल। एक्यूट का मतलब क्या, उनकी 90 से छोटा होना चाहिए। अब देखिए ध्यान से, मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट बताया था, कॉन्सेप्ट क्या है फॉर्मूला बोलोगे tan a इज इक्वल टू कॉट b होता है। कब, जब a प्लस बी क्या हो 90 डिग्री हो। ये तभी पॉसिबल है जब a प्लस बी 90 डिग्री हो। अब इसको देखो मैं यहाँ पे इस पूरे को a मानूं और इसको मानूं b, तो tan a इज इक्वल टू कॉट b आ गया कब, जब a प्लस बी 90 डिग्री। तो a क्या है 2 थीटा प्लस 45 डिग्री प्लस b 3 थीटा किसके बराबर 90 डिग्री। तो यहाँ से थीटा की वैल्यू चाहिए, तो 2 थीटा और 3 थीटा क्या हो गया 5 थीटा, और ये इधर जाएगा तो 90 माइनस 45 क्या हो जाएगा 45। 5 थीटा इज इक्वल टू 45 काट दूं तो थीटा इज इक्वल टू कितना हो गया 9 डिग्री। तो कौन सा आंसर मैच कर गया, ऑप्शन नंबर बी इज द राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। और ये क्वेश्चन भी आपको एसएससी सीजीएल 2012 में टायर 1 में पूछा हुआ क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 108 दिया गया साइन ए माइनस बी इज इक्वल टू 1/2। दिया गया साइन ए माइनस बी इज इक्वल टू 1/2। आगे बढ़ते हैं, कॉस ए प्लस बी इज इक्वल टू क्या दिया गया है कॉस ए प्लस बी, ठीक है, इज इक्वल टू 1/2, नो डाउट। आगे बढ़ते हैं, ए बड़ा होना चाहिए बी बड़ा होना चाहिए, दोनों क्या होना चाहिए बी से बड़ा ए होना चाहिए और ए बी क्या होना चाहिए 0 से बड़ा होना चाहिए। तो हमसे पूछा गया कि ए प्लस बी इज एन एक्यूट एंगल, ए प्लस बी क्या है एक्यूट एंगल है, तो क्या पूछा गया देन द वैल्यू ऑफ बी, बी फाइंड आउट करना है क्या होगा। अब देखो ध्यान से यहाँ पे क्वेश्चन को समझना है बस, और कुछ नहीं करना है। साइन कब 1/2 होता है, जब साइन 30 डिग्री के बराबर हो तो 1/2 वैल्यू होता है। तो यहां से आपको पता चल गया a माइनस बी की वैल्यू किसके बराबर है 30 डिग्री के बराबर। अब बताओ यहाँ पे देखो cos कब 1/2 होता है cos 60 डिग्री पे, तो a प्लस बी की वैल्यू क्या हो गई, a प्लस बी की वैल्यू क्या होगी 60 डिग्री।
अब जैसे ही ये इक्वेशन 1 आ गया, इक्वेशन 2 आ गया, इनको ऐड करूंगा तो बी बी कैंसिल, 2a इक्वल टू क्या हो गया 90 डिग्री, तो a की वैल्यू कितनी आ गई 45 डिग्री। जब a की वैल्यू आ गई, किसी एक में रख लूं तो a माइनस बी इक्वल टू 30 डिग्री, इक्वेशन 1 का यूज कर रहे हैं। a कितना है 45 माइनस बी इक्वल टू 30, b को इधर भेज दूं और इस 30 को इधर लाऊं तो 45 माइनस 30 इक्वल टू b, तो b की वैल्यू कितनी आ गई 15 डिग्री। और क्वेश्चन 15 डिग्री तो अब आंसर दिया नहीं है। अब देखो कैसे आपको करोगे, 1 पाई की वैल्यू क्या होती है 180, ये तो कितना हो जाएगा 30 डिग्री, ये तो गलत हो गया। पाई की वैल्यू कितनी होती है 180, और जब भी 180 को 12 से डिवाइड करोगे कितना 15 बार में चला जाएगा, क्योंकि 12 कहीं 12, 6 बचा 12 5 60, यानी ये हो गया 12 से डिवाइड करूंगा तो 15 डिग्री आएगा। तो ऑप्शन नंबर बी इज द राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। और ये क्वेश्चन एसएससी सीजीएल टायर 1 2013 में पूछा गया था। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम, क्वेश्चन नंबर 109। देखिए 109 क्वेश्चन क्या कहा जा रहा है, क्वेश्चन नंबर 109 दिया गया साइन स्क्वायर थीटा माइनस 3 साइन थीटा प्लस 2 इज इक्वल टू 0 विल बी ट्रू। अब देखो ये तो क्वेश्चन सिंपल क्वेश्चन है, ये इसको दो तरह से बना सकते हैं। एक तो हिट एंड ट्रायल मेथड, आपको वैल्यू पुटिंग करके भी बना सकते थे, नहीं तो आपको देखो साइन स्क्वायर थीटा को ऐसे ही रहने दो, इसको मैं लिख सकता हूँ 2 साइन थीटा, वो फैक्टर वाला से करना है, अलजेब्रिक फैक्टर से, माइनस साइन थीटा, तो माइनस 2 साइन थीटा माइनस साइन थीटा ये बन जाएगा 3 साइन थीटा, और प्लस 2 इज इक्वल टू 0। इन दोनों में साइन थीटा कॉमन है तो साइन थीटा कॉमन कर लिया, तो क्या बन गया साइन थीटा माइनस 2, माइनस इसमें से 1 कॉमन कर लूं इन दोनों में तो क्या हो जाएगा साइन थीटा माइनस 2 इज इक्वल टू 0। यहां से देखो साइन थीटा माइनस 2 साइन थीटा माइनस 2 कॉमन कर लूं तो ये इधर जो रह गया क्या साइन थीटा और माइनस 1 इज इक्वल टू 0, या तो ये 0 होगा या तो ये 0 होगा, तो साइन थीटा माइनस 2 इज इक्वल टू 0, और इधर से मैं इसको 0 करूं तो साइन थीटा माइनस 1 इज इक्वल टू 0। साइन थीटा इज इक्वल टू 2 कभी पॉसिबल है, क्योंकि साइन थीटा की वैल्यू माइनस 1 से बड़ा होता है और 1 से छोटा होता है, कभी 2 हो नहीं सकता। तो यहां से क्या आ जाएगा साइन थीटा की माइनस 1 से बराबर या इक्वल है, और 1 से बड़ा या 1 से छोटा या इक्वल होता है, तो साइन थीटा यहां से क्या हो जाएगा 1, और साइन थीटा 1 आएगा तो साइन थीटा 1 कब होता है साइन 90 डिग्री पे, तो यहां से थीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी 90 डिग्री। तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा डी इज द राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। अब देखिए ये क्वेश्चन आपको एसएससी सीजीएल टायर 1 2013 में पूछा गया था। अगर आप ऐसे नहीं करना चाहते तो देखो ध्यान से, यहाँ पे साइन स्क्वायर थीटा माइनस 3 साइन थीटा प्लस 2 इज इक्वल टू 0। देखो ऑप्शन थर्ड देखते हैं, थीटा इज इक्वल टू 0 डिग्री। अगर साइन 0 की वैल्यू क्या होती है 0, तो यहाँ पे 0 का स्क्वायर 0 माइनस 3 इंटू 0 प्लस 2 इज इक्वल टू 0। तो देखो 2 इज इक्वल टू 0 कभी पॉसिबल है नहीं, यानी ये नहीं हो सकता। ऑप्शन डी चेक करें तो साइन 90 क्या होता है साइन 90 होता है 1, तो 1 इसमें रखूंगा तो 1 का स्क्वायर 1 माइनस 3 इंटू 1 प्लस 2 इज इक्वल टू 0 बराबर आ रहा है। देखो 2 1 3, 3 माइनस 3 इज इक्वल टू 0, एस 0 के बराबर आ रहा है, यानी यही सेटिस्फाइड करेगा। तो वैल्यू पुटिंग मेथड से भी आप यूज कर सकते हो बाई ऑप्शन। चलिए एक लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 1110 दिया गया है 2 cos स्क्वायर थीटा माइनस साइन स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू 1। तो cot थीटा की वैल्यू फाइंड आउट करना, cot थीटा की वैल्यू फाइंड आउट करना। देखो मैंने बताया था कि cos 2 थीटा होता है cos स्क्वायर थीटा माइनस साइन स्क्वायर थीटा, तो 2 इंटू इसको लिख सकता हूं cos 2 थीटा इज इक्वल टू 1, तो cos 2 थीटा इज इक्वल टू क्या हो गया 1/2, और 1/2 किसकी वैल्यू होती है cos में 60 डिग्री की, तो 2 थीटा किसके बराबर होगा जब 60 डिग्री के, तो 2 थीटा इज इक्वल टू 60 डिग्री, तो थीटा की वैल्यू क्या हो गई 30 डिग्री। हमसे पूछा है cot थीटा, तो cot 30 डिग्री की वैल्यू cot 30 कितना होता है √3, तो √3 कौन सा है ऑप्शन नंबर डी। ये क्वेश्चन भी आपको एसएससी एफसीआई ग्रेड 3 2013 में पूछा गया है। तो हमने इस वीडियो में क्या किया 101 से 1010 तक के क्वेश्चन आपको एकदम इजीली से समझ में आ गया होगा। देखिए हमारे 2 कोर्स अवेलेबल हैं, ये कोर्स अभी जीएस कोर्स रनिंग चल रहा है 25 जनवरी से, और ये कोर्स आपको इंड होने के कगार पे है, तो आप ज्वाइन कर सकते हो 50 डेज कंप्लीट ट्रेनिंग कोर्स में। जो लोग 2018 की प्रिपरेशन कर रहे हैं, ये इस कोर्स की कीमत है 300 रुपये, आप लाइफ टाइम तक यूज कर सकते हो। 100+ वीडियो लेक्चर्स में ये कोर्स कंप्लीट किया गया है, वर्बल एंड नॉन वर्बल दोनों कंप्लीट किया गया, पीडीएफ नोट्स पीडीएफ प्रैक्टिस क्वेश्चन डाउट ग्रुप की फैसिलिटी मिली है।
अगर आप जीएस कोर्स ज्वाइन करना चाहते तो 150 नहीं 350 लेक्चर्स में ये कोर्स कंप्लीट कराया जाएगा। ये 25 जन से रनिंग है। इसकी कीमत है 499। आप ज्वाइन कर सकते हो ये कोर्स भी। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीनों को थ्योरी वाइज, पहले थ्योरी, उसके बाद 1999 से लेकर के 2017 तक आए हुए जितने भी एसएससी एग्जाम्स के क्वेश्चन है सारे कवर अप कराए। प्रैक्टिस क्वेश्चन भी दिया जाएगा एंड कोर्स बाइलिंगुअल है, तो आप दोनों कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो एज योर चॉइस कि यू कैन ज्वाइन और नॉट। अब ज्वाइन कैसे करोगे? अभी के टाइम पेटीएम ऐप्स काम नहीं कर रहा है, तो आपको इन दोनों की हेल्प से भेजना पड़ेगा। गूगल तेज ऐप्स के थ्रू पे कर सकते हो जिस कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हो। फोन पे मेरा ऐप्स दिया गया, इसके थ्रू पे कर सकते हो, या यहाँ पे अकाउंट नंबर पूरा डिटेल्स दिया गया, आप अकाउंट नंबर के थ्रू भी मनी सेंड कर सकते हो। पैसे आपने पे कर दिया, आप कोर्स बाई कर लिया, आपको कैसे कोर्स मिलेगा? तो आपको क्या करना है, स्क्रीनशॉट इस दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे सेंड करना है। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, इस पे सेंड करने के बाद मैं आपको क्या करूंगा, आप जो पे किए उसके पे स्लिप, स्क्रीनशॉट, पिक्स आपको सेंड करना है। उसके बाद मैं आपको लिंक प्रोवाइड करूंगा, उस लिंक के थ्रू आप सारे कोर्सेज को एक्सेस कर सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और इस टारगेट को अचीव कर सकते हैं। शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि उनको भी मैक्सिमम बेनिफिट मिले और आपका भी मैक्सिमम बेनिफिट हो सके। थैंक यू, बाय बाय। मिलते हैं हम नेक्स्ट पार्ट में कल आपको।